जो इतिहाद टाउन का काम है वो कहाँ तक पहुँचा है, क्या इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है रोड को, क्योंकि जो सीवरेज का पानी है जो गलियों वगैरह से आता है वो जो रोड को ख़राब नहीं करेगा। मैं बता चुका हूँ इसके रोड के हवाले से, आप लोग वो रोड वीडियो भी जाके देख सकते हैं। जो है हम यहाँ मुकीम हैं 2005 से लेकर अब तक 2026 चल रहा है। तो इससे पहले कभी भी इतिहाद टाउन में इस तरह का बड़ा प्रोजेक्ट कभी भी नहीं है। वो इस रोड पे चलेगी है। यहाँ पर काम जो है वो काफ़ी रफ्तार से जारी है। जबकि अलावा ये कंक्रीट की गाड़ी भी आई हुई है। ख़ास तौर पे बारिशों में तो यहाँ इस रोड पे चलना या गाड़ी में जाना ऐसा था, बिल्कुल बंद हो जाता था रोड यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज के व्लॉग में मैंने जो विज़िट किया है वो है इतिहाद टाउन रोड, जो कि नेवल कॉलोनी से तोरी बंगश तक जो जा रहा है। उस रोड का मैंने विज़िट किया और वहाँ पर जो है मैंने पूरे काम की जो था वो जान पड़ताल की। तो साथ में मैंने इससे पहले जो है 2 वीडियो इस रोड की बना चुका था। उस वक्त आपको मैंने बताया था कि काम की क्या सूरत हाल है, काम कहाँ तक पहुँचा है। तो आज फिर मेरा जो है दोबारा उस रोड पर जाना हुआ। तो अभी आज के व्लॉग में मैं आपको नई अपडेट बताऊंगा कि इस वक्त जो इतिहाद टाउन का काम है वो कहाँ तक पहुँचा है, क्या इसकी तफसील है। पूरा आपको तफसील से एक एक चीज़ बताऊंगा। तो आपने कोशिश करनी है व्लॉग को एंड तक देखना है बगैर स्किप किए हुए। तो चले, तो व्यूवर्स मैं इस वक्त यहाँ से गुज़र रहा हूँ। ये जगह है अफरीदी चौक, इतिहाद टाउन। आप वीडियो में देख सकते हैं जो यहाँ के रहने वाले हैं, जो इतिहाद टाउन के कभी किसी का आना हुआ है तो वो ये जगह लाजमी जानते होंगे। तो बहरहाल मैं आपको काम के हवाले से बता दूं कि ये जो रोड है ये डबल रोड है। ये पहले सिंगल था, अब आप देख सकते हैं रोड के बीच में एक बड़ा सा नाला बना दिया है जिसकी गहराई तकरीबन 5 फुट है। और इसके अलावा रोड के दोनों साइडों पे सीवरेज लाइन डाली गई है। जो साइडों पे सीवरेज लाइन डाल दी है इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है रोड को, क्योंकि जो सीवरेज का पानी है जो गलियों वगैरह से आता है वो जो रोड को ख़राब नहीं करेगा, रोड के पर नहीं आएगा। वो साइड पे जो सीवरेज लाइन है वो उसी के थ्रू जो है वो आगे शिफ्ट हो जाएगा। और दूसरा जो बारिश का पानी है, ये जो बीच में नाला बना दिया है, ये बहुत ही ज़बरदस्त काम हुआ है। जो पानी है वो यहाँ रोड पे खड़ा नहीं होगा, वो ये पानी जो है इस नाले के ज़रिए निकासी होकर आगे जाता रहेगा। पहले भी मैं अपनी 2 वीडियो में बता चुका हूँ इसके रोड के हवाले से, आप लोग वो रोड वीडियो भी जाके देख सकते हैं कि उस पर रोड की कंडीशन क्या थी। लेकिन अब जो सूरत हाल है वो कुछ और ही है, क्योंकि मैं बीच में 1.5 महीने के लिए कश्मीर गया हुआ था। तो इस वजह से जो है मैं इस रोड की वीडियो नहीं बना सका था। तो अब तकरीबन 1.5-2 महीने के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो इसकी सूरत हाल जो है बिल्कुल चेंज हो चुकी है। काफ़ी काम इस रोड का हो चुका है। नाले का जो काम है वो तकरीबन 60 से 70% हो चुका है। और अब जो है रोड भी है वो भी साथ साथ तैयार किया जा रहा है। नाले की जो छत है उस पर भी काम लगा हुआ है। नाले की छत जो है वो भी बहुत जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगी। बहरहाल आपको बताता चलूँ कि इतिहाद टाउन की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम इस तरह हो रहा है, क्योंकि ये मेरा इलाका है, क्योंकि मैं भी यहीं पर रहता हूँ। 2005 से जो है हम यहाँ मुकीम हैं। तो फर्स्ट टाइम देखा गया है कि इस तरह का एक बड़ा मेगा प्रोजेक्ट जो है वो इतिहाद टाउन में आया है। बहरहाल जो भी लोगों ने ये इस पे काम, ये देख सकते हैं आप वीडियो में, इस पे जो छत का काम है वो लगा हुआ है, मज़दूर लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं। ये छत पे काम जो है वो जारी है, ये देख सकते हैं। काफ़ी मोटा जो सरिया है वो भी यहाँ इस रोड पे जो छत में डाला जा रहा है। बीच में जो सरिये हैं ये ऊपर जो निकले हुए हैं, इस पे एक दीवार बनेगी। और इसके अलावा यहाँ पर बड़ी बड़ी जो लाइट होती हैं, जो बड़ी लाइटिंग होती हैं, वो भी इस नाले के ऊपर लगाई जाएंगी। तो मैं आपको बता रहा था कि जो 2005 से लेकर अब तक 2026 चल रहा है। तो इससे पहले कभी भी इतिहाद टाउन में इस तरह का बड़ा प्रोजेक्ट कभी भी नहीं आया। तो बहरहाल हम लोग जो है मशकूर हैं उन लोगों के जो इस तरह का एक बड़ा प्रोजेक्ट इतिहाद टाउन में लेके आए हैं। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जो भी हमारी वीडियो देख रहे हैं, ये रोड बनने के बाद यहाँ पर जो रेड बस है, पीपल बस, वो इस रोड पे चलेगी। जो यहाँ से लेकर कैंट स्टेशन तक जो है वो जाएगी। यहाँ से नेवल कॉलोनी से स्टार्ट होगी और उस जो है अरंगी टाउन
बनारस नाज़िमाबाद से होते हुए ये कैंट स्टेशन तक जाएगी, जो यहाँ के लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा सहूलत होगी। और इसके अलावा आपको बताता चलूँ, कुछ शिकायत थी, मैं कश्मीर में था तो कुछ वीडियोस में देखा गया कि यहाँ पर जो है काम में थोड़ी सी जो है वो 2 नंबरी हो रही थी। तो फिर यहाँ के जो चेयरमैन है उसने यहाँ पर विज़िट किया और काम की अब भरपूर निगरानी की जा रही है। अब काम जो है वो प्रॉपर हो रहा है। तो ये एक बहुत ही अच्छा जो है वो इतिहाद टाउन वालों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, यहाँ के रहने वालों के लिए। ये जो रोड है ये 2 डिस्ट्रिक्ट को आपस में मिलाएगा, डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट जो है इन दोनों को आपस में मिलाएगा। तो अभी मैं ये जिस जगह जा रहा हूँ ये एक पुराना नाला था, ये देख सकते हैं, इसके साथ आगे इन्होंने ज्वाइन किया। अब यहाँ से आगे ये देखें ये कुछ हिस्सा रहता है, इस पर भी अभी काम जारी है जो है। ये देखें मज़दूर जो हैं वो लगे हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर खुदाई तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और अभी जो है वो मज़दूर लगे हुए हैं। ये जो है सरिये का जो है वो ये देख सकते हैं आप कर रहे हैं, सरिये का काम हो रहा है। यहाँ पर काम जो है वो काफ़ी रफ्तार से जारी है। जब से मैं आया हूँ कराची तो मैं यहाँ से मेरा गुज़रना होता है तो देखते रहते हैं यहाँ पे काम काफ़ी स्पीड पे चल रहा है। इसके अलावा ये कंक्रीट की गाड़ी भी आई हुई है, TM ये भी आया हुआ है यहाँ पर। तो ये देख सकते हैं आप जो है किस तरह का काम हो रहा है, कितना सरिया जो है वो इस नाले में डाला जा रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त काम देख सकते हैं आप। जो कंक्रीट हुई है वो इस गाड़ी के ज़रिए प्लांट से माल आता था और इस तरह से इस रोड पर काम होता रहा है। तो ये एक प्रॉपर काम जो है इस रोड से। या तो अभी आगे चलेंगे, कुछ रोड का जो कुछ हिस्सा है वो बन भी चुका है, तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। अभी जो है मैं दाऊदकोट पे पहुँचने वाला हूँ। ये एरिया जो है वो दाऊदकोट यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, दाऊदकोट कहलाता है, फिर उसके बाद आगे नेवल कॉलोनी आ जाती है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो है नाला है वो यहाँ तक जो है नाला बना हुआ है और उसके आगे जो है फिर यहाँ से आगे जो है वो फिर पाइप्स लगाए गए हैं, जो बड़े बड़े पाइप हैं वो लगाए गए हैं और ये मैनहोल वो उनके बनाए गए हैं, ये आप देख सकते हैं वीडियो में। और यहाँ तक जो है रोड का जो है वो बना दिया गया है और अब जो है बीच में ये बड़े बड़े जो ब्लॉक हैं ये लगाए जा रहे हैं। तो माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त काम हो रहा है। इतिहाद टाउन की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम इस तरह का काम हो रहा है। ये एक रेस्टोरेंट ब्लॉक जो है इसका भी काम जो है बड़ी तेज़ से जारी है, आप देख सकते हैं। ये जो है मज़दूर इस पर भी लगे हुए हैं। अभी भी तकरीबन शाम का टाइम हो रहा है 5 बजे का और अभी भी जो है मज़दूर लगे हुए हैं काम में। तो ये सीधे हाथ पे जो आप देख सकते हैं राइट पे ये जो है ये पुलिस हेडक्वार्टर है और लेफ़्ट साइड पे जो है मेरे वो नेवल कॉलोनी आ जाती है। तो ये देख सकते हैं काम जारी है और ये जगह जगह पे रेती भी फेंकी गई है। तो बहरहाल बहुत ही ज़बरदस्त काम हो रहा है इतिहाद टाउन में। हमारे जितने भी देखने वाले हैं तो उनसे गुजारिश भी है कि वीडियो को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें चैनल को और कमेंट्स भी करें आपको आज का व्लॉग कैसा लगा। तो ये था इतिहाद टाउन रोड जिसके हवाले से मैंने आपको जो है अपडेट दी कि इस पर काम कहाँ तक पहुँचा है, क्या सूरत हाल है, किस तरह का काम हो रहा है। तो जितने भी हमारे देखने वाले हैं तो आप जो है वीडियो को लाजमी जो है लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो अभी जो है मैं नेवल कॉलोनी में पहुंच आया हूं। तो ये देख सकते हैं आप जो है किस तरह के यहाँ पर मैनहोल बनाए गए हैं और मज़दूर जो हैं वो लगे हुए हैं काम पर। तो माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त काम हो रहा है। इतिहाद टाउन की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम इस तरह का काम हो रहा है। ये एक रेस्टोरेंट ब्लॉक जो है इसका भी काम जो है बड़ी तेज़ से जारी है, आप देख सकते हैं। ये जो है मज़दूर इस पर भी लगे हुए हैं। अभी भी तकरीबन शाम का टाइम हो रहा है 5 बजे का और अभी भी जो है मज़दूर लगे हुए हैं काम में। तो ये सीधे हाथ पे जो आप देख सकते हैं राइट पे ये जो है ये पुलिस हेडक्वार्टर है और लेफ़्ट साइड पे जो है मेरे वो नेवल कॉलोनी आ जाती है। तो ये देख सकते हैं काम जारी है
और ये जगह जगह पे रेती भी फेंकी गई है। तो बहरहाल बहुत ही ज़बरदस्त काम हो रहा है तिहाड़ टाउन में। और जितने भी देखने वाले हैं तो उनसे गुजारिश भी है कि वीडियो को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें चैनल को, और कमेंट्स भी करें आपको आज का व्लॉग कैसा लगा। तो ये था तिहाड़ टाउन रोड, जिसके हवाले से मैंने आपको जो है अपडेट दी कि इसका काम कहाँ तक पहुँचा है, क्या सूरत हाल है, किस तरह का काम हो रहा है। तो जितने भी हमारे देखने वाले हैं तो आप जो है वीडियो को लाजमी जो है लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो अभी जो है मैं नेवल कॉलोनी में पहुंच आया हूं। तो ये देख सकते हैं आप जो है किस तरह के यहाँ पर मैनहोल बनाए गए हैं, और मज़दूर जो हैं वो लगे हुए हैं काम पर, और अच्छा काम हो रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त। ये जो रोड था ये बहुत ही खस्ता हाल था यहाँ पर, ख़ास तौर पे बारिशों में। तो यहाँ इस रोड पे चलना या गाड़ी में जाना ऐसा था, बिल्कुल बंद हो जाता था रोड यहाँ पे। बिल्कुल इस रोड की सूरत हाल जो थी वो बहुत ही बुरी हो जाती थी, ख़ास तौर पे बारिशों में। लेकिन अब जो है, अब अगर बारिश हुई तो जिस तरह से ये रोड बनाया गया है, जिस तरह से निकासी का सिस्टम दिया गया है पानी की बारिश का, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त काम हुआ है। तो अगले व्लॉग में मैं आपको हाब रिवर रोड का भी विज़िट कराऊंगा, और उसमें भी आपको बताऊंगा कि हाब रिवर रोड जो डबल हो रहा है, जो यूसुफ रोड जो बस स्टॉप है वहाँ से लेकर शर्शा तक जो रोड है वो डबल होगा, अभी वो उसके बारे में बताऊंगा। तो बहरहाल मैंने जो है इस रोड के जो है वो जो ये रेती है अभी मैं वो चेक कर रहा हूँ। इसके अलावा मैंने जो है पूरा यहाँ पर हर चीज़ जो चेक की है, वो काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया जा रहा है। जो ब्लॉक हैं वो उनकी लाइनिंग भी काफ़ी अच्छी थी और काफ़ी मजबूत लगाए गए थे। तो ये जो है मैनहोल भी जो है ये देख सकते हैं आप, इसकी भी भराई अच्छी खासी की गई है। तो इस तरह का काम जो है वो बहुत ही फ़र्स्ट टाइम जो है वो तिहाड़ टाउन में हो रहा है। तो व्यूअर्स, ये था तिहाड़ टाउन रोड जिसका मैंने आज आपको विज़िट करवाया, आपको काम की अपडेट दी कि किस तरह का काम हो रहा है और कितना काम हो चुका है। तो वो काम का आपको मैं बता दूं, अभी तक जो काम हुआ है वो नेवल कॉलोनी से ईदगाह मोड़ जो है तिहाड़ टाउन वहाँ तक हो चुका है। उससे आगे औरंगी का इलाका शुरू हो जाता है, वहाँ से फिर जो है आगे काम तोरी बंगश तक जाएगा। तो अभी तक जो काम है वो काफ़ी रफ्तार से चल रहा है। तो इंशाल्लाह अनकरीब जो है इंशाल्लाह इसी साल जो है इस रोड का जो काम है वो मुकम्मल हो जाएगा, और यहाँ के रहने वालों को एक बहुत ही बड़ी ज़बरदस्त सहूलत मिलने वाली है। तो ये था मेरा मकसद था आप लोगों को अपडेट करना। बहुत सारे जो दोस्त थे उनके कमेंट्स आ रहे थे कि इस वक्त जो है वो काम की क्या सूरत हाल है, हमें बताई जाए तिहाड़ टाउन रोड की, और जो आगे हाब रिवर रोड है उसके हवाले से। तो अल्लाह हाफ़िज़।